यहाँ से एक्टिवा अपने पास आई है, इसका धुआं दे रही थी। तो हम इसका उतारेंगे इंजन। अब देख, इसका हेडो सिलेंडर जाएगा खराब पे, और फिर आपको दिखाते हैं कैसे खुलता है। कितनी चली हुई गाइस। अब जा रहे हैं इंजन खोलने। अब फिर आपको दिखाते हैं कैसे किंग खोलते हैं, और फिर आपको बताते भी रहेंगे कि सामान की खराबी क्या क्या इसमें